أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر نحمده على عظيم إحسانه ونجر برهانه ونوامي فضله وامتنانه حمدا يكون لحقه قضاء ولشكره أداء وإلى ثوابه مقربا ولحسن مزيده موجبا والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أمينه وحبيبه وخيرته من خلقه وحافظ سره ومبلغ رسالاته العبد المرتضى والنبي المجتبى والرسول المصطفى أبي القاسم محمد وآله الأطيبين الأطهرين الأكرمين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا لا سيما ابن الزهراء بقية الله وآيته الكبرى واللعنة الأبدية على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله الكريم في الذكر الحكيم وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِمْ فِعْلَ الْخَيْرَاتِ وَإِقَامَ الصَّلَاةِ وَإِيتَاءَ الزَّكَاةِ وَكَانُوا لَنَا عَابِدِينَ بزرگان محترم اور برادران عزیز، سورہ مبارکہ انبیاء کی اس آیہ کریمہ کے ضمن میں ہماری گفتگو ہو رہی ہے، جس میں پروردگار عالم کا ارشاد ہے کہ ہم نے انہیں امام بنایا جو ہمارے امر سے ہدایت کرتے تھے، اور ہم نے ان کی طرف کار خیر کرنے، نمازوں کو قائم کرنے اور زکوٰۃ دینے کی وحی کی، اور یہ لوگ ہماری عبادت کرنے والے تھے۔ اس سلسلے میں جو موضوع زیر بحث ہے وہ معرفت امام ہے، اور آج سلسلے بیان کا یہ ساتواں مرحلہ ہے۔
گفتگو اس مرحلے پر ہو رہی ہے کہ انسان اپنے مقصد حیات کے اعتبار سے پروردگار عالم کی معرفت پر خلق کیا گیا ہے، اور اس کی ذمہ داری ہے کہ اپنے مالک کی معرفت حاصل کرے اور اپنے پروردگار کو پہچانے، اور اس کائنات میں معرفت پروردگار کا کامل راستہ صرف اور صرف اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام ہیں۔ اور انسان مجبور ہے کہ اہل بیت کہ جن کی آخری فرد زمانے کے امام ہیں عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف، ان کی معرفت حاصل کرے اور ذہن سے زیادہ اپنے دل کو ان سے قریب کرے۔ معرفت کے میدان میں ایک مرحلہ یہ ہے کہ ہم اہل بیت علیہم السلام کے سلسلے میں جانتے ہوں۔ توجہ کیجئے گا، پتا ہو یہ کون ہیں، نام کیا ہے، کردار کیا ہے، سیرت کیا ہے، اور ایک ایسا ماحول بن جائے ہمارے گھر میں، ہمارے معاشرے میں، خود ہمارے اندر، کہ جب مثلاً مولا کائنات کا نام آئے تو ہمارا ذہن فوراً محسوس کرے کہ ان کی سیرت کیا تھی، ان کا کردار کیا تھا، ان کی انفرادی زندگی کیا تھی، ان کی خانوادگی زندگی کیا تھی، ان کی اجتماعی زندگی کیا تھی، انہوں نے بچوں کے ساتھ کیسے زندگی گزاری، زوجہ کے ساتھ کیسے زندگی گزاری، دوستوں کے ساتھ کیسے زندگی گزاری، میدان جنگ میں کیسے رہتے تھے، مصلی عبادت پر کیسے آتے تھے۔ یہ ساری چیزیں ہمارا ذہن محسوس کرے۔ اچھا، امام کے سلسلے میں یہ جاننا ہمارے لیے ضروری ہے یا نہیں، اچھا ہے یا نہیں؟ ہماری ماں بہنوں کے ذہن میں جب تصور آئے پروردگار عالم کی اس کنیز خاص کا کہ جس سے بلند خاتون نہ پیدا ہوئی ہے نہ ہوگی، تو فوراً ہمارے گھر کی خاتون اس بات کو محسوس کرے کہ بی بی کیسے رہتی تھیں، ان کا طرز زندگی کیا تھا، بچوں کی تربیت میں ان کا کردار کیا تھا، شوہر داری میں ان کا کردار کیا تھا، مولا کائنات کے ساتھ کس طریقے سے پیش آتی تھیں۔ یہ ساری چیزیں ذہن میں آنی چاہیے، ہے کہ نہیں ہے؟ اور اسی طریقے سے جب کسی بھی امام کا نام آئے، اب یہاں پر بہت سی چیزیں ہیں، میں کس کس کو آپ کے سامنے کہوں، کہاں سے گزروں، مشکلات رہتی ہیں خطیب کے ذہن میں، لیکن بہرحال آپ دیکھیں پروردگار عالم نے 12 اماموں کا سلسلہ رکھا ہے پیغمبر کے بعد۔ یہ ایک بہت طولانی گفتگو ہے، پیغمبر کے پہلے کے مراحل، پیغمبر کے بعد کے مراحل،
और ख़ुद इसके लिए कई इस में से एक लफ्ज़ के लिए कई गुफ्तगू दरकार है, मैं उसको तो नहीं सिर्फ एक इशारा कर रहा हूँ, आप महसूस करें इस चीज़ को। परवरदिगार आलम ने 12 इमामों का सिलसिला रखा है, मौला कायनात से लेकर के हजरत तक आज तक सिलसिला जारी है, कोई ज़माना ऐसा नहीं आया जो इनसे खाली हो। क्यों है ऐसा, ये क्या वजह थी, वो परवरदिगार जो जनाब नूह को 950 बरस तबलीग के लिए और 2500 साल इस दुनिया में रहने के लिए जिंदा रख सकता है और दुनिया के तमाम खतरात से नूह को परवरदिगार आलम ने हिफ्ज कर लिया, मतलब कोई कम उनकी कौम सताती थी जनाब नूह को? मसलन इतने पत्थर मारे जाते थे कि दब जाते थे, फरिश्ता आकर के फिर निकाल लेता था और जिंदा थे। क्या कुछ नहीं किया कौम नूह ने जनाब नूह के साथ, मालिक ने जिंदा रखा। ये परवरदिगार मौलाए कायनात को जिंदा रख सकता था? मौलाए कायनात अगर चाहते तो उस कायनात में रोजे अव्वल से आखिर तक रहते, किसी दूसरे इमाम के आने की जरूरत ही नहीं थी। पैगंबर चले गए थे, मौलाए कायनात आ जाते, बात खत्म हो जाती, आखिर तक आज तक बाकी रहते जाहिरी एतबार से। वरना अली इब्ने अबी तालिब की जिंदगी पर गुफ्तगू करना तो किसी इंसान के बस की बात आई नहीं। ये हमारे जबान की मजबूरी है, बल्कि खुद जबान की मजबूरी है कि आइम्मा के सिलसिले में कैसी लफ्जें इस्तेमाल करे। कुरान कहता है पैगंबर से, इन्नकम मैयतुन व इन्नहुम मैयतुन, पैगंबर आपको भी मौत आएगी, इनको भी मौत आएगी। ये एक जबान की मजबूरी है, परवरदिगार आलम को बयान करना है, वरना इनकी हयात कब से है इसे कोई नहीं बता सकता। इनकी जिंदगी का आलम क्या है ये कोई नहीं बयान कर सकता, ये कब से हैं, कब तक हैं, कुछ नहीं पता। और इस सिलसिले पे पर मैं खिताबी गुफ्तगु नहीं कर रहा हूं, बुरहान फलसफी मौजूद है, लेकिन उसको यहां छेड़ना मकसूद नहीं है। तो बिलाखिर वो मौला कायनात को बाकी रखता, मौला कायनात की नजर बद लगती, ना कुछ होता, सारी चीजें गुजार लेता इन मराहिल से, आज तक अली इब्ने अबी तालिब रहते इस कायनात में, ऐसा नहीं हुआ। सवाल हमारा माकूल है या गैर माकूल है, बात सही वाजे हो रही है, लेकिन परवरदिगार आलम ने यह सिलसिला नहीं रखा, एक आए चला जाए, दूसरा आए वो भी आकर के चला जाए, तीसरा आए, और हर आने वाले की जिंदगी एक नए रुख से इस कायनात में सामने आ रही है। तवज्जो करें, जाए क्यों, नया आए क्यों? देखिए जनाब आदम से लेकर के पैगंबर तक के पहले जो नबी हैं, पैगंबर ने जनाब आदम से पैगंबर तक के जो नबी हैं, उनके जाने का दूसरे के आने का मकसद सामने है, इसलिए कि हर जाने वाले से बाद में आने वाला, एक सिलसिले की बात कर रहा हूं, फर्द की गुफ्तगु नहीं है, सिलसिला कमाल की तरफ बढ़ रहा है, जनाब आदम से जनाब खातम तक जितने भी अंबिया हैं, जनाब आदम से लेकर के पैगंबर तक, यह सिलसिला नबुवत और रिसालत कमाल की तरफ गया है, बुलंदी की तरफ गया है, पैगंबर से आगे यह सिलसिला नहीं जा सकता। जितना मुमकिन था आलम इमकान में सब कमालात पैगंबर को मिल गए, और यह भी एक गुफ्तगू है, इस पर आप महसूस करेंगे। कुरान मजीद आवाज देता, मा ननसख मिन आयतिन और नुन से हा नाते बेखैर मिनहा, हम किसी आयत को उस वक्त तक न मनसूख करते हैं न भूलने देते हैं, किसी भी निशानी को, जब तक उससे बेहतर न ले आए। कुरान मजीद है ये, मा ननसख मिन आयतिन और नुन से हा नाते बेखैर मिनहा, जब तक हम उससे बेहतर ना ले आए निशानी को जाने नहीं देते, यानी सिलसिला बेहतरी की तरफ जा रहा है, इतनी बेहतरी की तरफ गया कमालात मुमकिनुल वजूद अपनी आखिरी मंजिल पर आ गए।
और आखिरी मंजिल पर आकर के कितना बुलंद हुआ कमाल के एतबार से कि कुरान ने कहा फकान कब कौसैन औ अदना, दो कमानों का फासला या उससे कम। उस मंजिल पर आ गया ये वजूद, अब इससे बेहतर आलम इमकान में ताकत नहीं है। जितना अब ये दो कमानों का फासला क्या है ये बात रह जाएगी, जितना मुमकिन था उतने कमालात उतनी बुलंदी पैगंबर ने ले ली। तो जनाब आदम से जनाब खातम तक जाने वाले अंबिया का सिलसिला वाजिह हो गया, इसलिए कि बात बुलंदी की तरफ जा रही है। पैगंबर की बात क्यों? क्योंकि अब बुलंदी की तरफ सिलसिला नहीं जा सकता, इनके बाद क्या होगा? नीचे आएगा सिलसिला? एक सवाल है ये। जिस तरीके से जनाब आदम से लेकर के सिलसिला पैगंबर तक बुलंदी की तरफ गया, आया पैगंबर के जाने के बाद यह सिलसिला फिर पस्ती की तरफ आएगा? आया कि नहीं आया? जवाब दे उम्मत मुस्लिमा, पैगंबर के बाद यह सिलसिला, इस सिलसिले की सैर सैर नुजूली है कि नहीं? देख रहे आप किस तरह जहन सोच रहे हैं आपके, जनाब आदम से लेकर के पैगंबर तक यह सैर सैर सऊदी है, ऊपर की तरफ जा रही है। ग्राफ इसका ऐसे है, पैगंबर के बाद यह सैर सैर नुजूली है, है कि नहीं? आया पैगंबर के सहाबा पैगंबर से बेहतर है किसी उम्मती के जबान में ताकत जो कहे कि जी पैगंबर से बेहतर है? कोई कह सकता है? आया पैगंबर के सहाबा पैगंबर जैसे हैं, है किसी में ताकत जो कहे? जी नहीं। सहाबी के बाद की जो मंजिल है ताबेईन और फिर तबे ताबेईन और फिर और न जाने क्या क्या, आज हम तक कोई है जो ये दावा करे कि पैगंबर के बाद ये सैर सऊदी एक कदम आगे बढ़ी? का नहीं। आया पैगंबर के बाद ये सैर उसी जगह पर टिकी? का नहीं, बल्कि नुजूली है। क्या कहेंगे आप इस सिलसिले में? मैं एक सवाल रख रहा हूं आपके जहन में, तवज्जो कीजिएगा, क्या कहेंगे आप इस सिलसिले में? यानी परवरदिगार आलम का सोचा समझा मंसूबा, परवरदिगार आलम का वेल कैलकुलेटेड प्रोग्राम, जनाब आदम से पैगंबर तक बुलंदी की तरफ गया, पैगंबर के बाद फिर पस्ती की तरफ, फायदा क्या हुआ? जवाब दें आप, फायदा क्या हुआ? यानी वो सिलसिला जो बुलंदी की तरफ गया था वो बुलंदी पर टिक न सका, वापस हो गया। ए मेरे मालिक तूने इतना बखेड़ा किया यहां से वहां तक, आखिर में हीच और पूछ कुछ नहीं, पैगंबर तक तू ले गया, उसके बाद फिर सिलसिला वापस हो गया। मैं आवाम की गुफ्तगू नहीं कर रहा, रहबरान की गुफ्तगू कर रहा हूं। देखिए अब ये बात मैं कैसे कहूं, क्योंकि बात से बात है और असल बात गायब ना हो जाए बीच में। इस चीज पर गौर कीजिए, बहुत ही टेक्निकल पॉइंट है ये जो आपके सामने गुजारिश कर रहा हूं, सिर्फ सुन लें आप, चाहे कुछ कहें या ना कहें इससे बहस नहीं है, सुन लें सिर्फ। क्या देखिए, मैंने रोजे अव्वल ये बात कही थी और चार साल से कह रहा हूं कि परवरदिगार आलम ने जो हमको और आपको बनाया है, हमारा और आपका मकसद है मारिफत परवरदिगार। एक अभी जो बात शुरू में कही वो आधी रहेगी, उसे फिर कहूंगा। यानी हमें सफर करके नफ्स के एतबार से, एक मरहला कल बयान किया था उसके बाद आज के मराहिल बयान बाकी हैं, सफर करके खुदा तक जाना है, एक ले जाने वाला चाहिए। तवज्जो करें, ये मसला शोखी का नहीं है, ले जाने वाला चाहिए, एक ऐसा इंसान चाहिए जो हमें बुलंद करके पहुंचाए वहां तक। और परवरदिगार आलम ने यह इंतजाम हर जमाने में रखा। क्या इंतजाम? कि चलने वाला बाद में आएगा, ले जाने वाला पहले आएगा। इस कायनात में जो सबसे पहला इंसान आया है वो ले जाने वाला।
ताकि कोई ये ना कह सके कि हम थे, ले जाने वाला कोई नहीं था। ये कोई नहीं कह सकता। सबसे पहला इंसान जो रूह जमीन पर आया वो खुद जनाब आदम है, नबी है, वो नबी है, ले जाने वाला है यहां से वहां तक। और इस पर बहुत सी गुफ्तगू है यहां पर, क्योंकि हम उस नजरिए के कायल नहीं है कि इंसान पहले बंदर था और उसके बाद कुछ होते होते इंसान बन गया। जी नहीं, जो बंदर थे वो आज तक बंदर हैं। ये रोज पहला इंसान जिसने रूह जमीन पर कदम रखा है खुद नबी है, खुद जनाब आदम है, आदमी बाद में आए। कोई ये ना कह सके कि हम थे, कोई ले जाने वाला नहीं था। खूब, एक मरहला तय हुआ। अब इसके बाद सिलसिला शुरू होगा खुदा की तरफ जाने के लिए। किसको ले जाएंगे? का जो जाना चाहे। कैसे ले जाएंगे? कमाल नफसानी के एतबार से, क्योंकि खुदा कोई ऐसी मादी चीज नहीं है कि हाथ पकड़िए वहां तक पहुंचा दीजिए, अपनी प्राडो गाड़ी में बिठाइए जाकर के वहां छोड़ दिए, यहां खुदा है आगे आप चले जाइए, ऐसा तो नहीं है। बल्कि खुदा की तरफ ले जाना है नफसानी कमाल के एतबार से, यानी एक रिश्ता कायम होगा। मेरे अजीजों बहुत तवज्जो जुमले पर, एक रिश्ता कायम होगा ले जाने वाले और जाने वाले के दरमियान, जो रिश्ता नफसियाती और रूहानी होगा। और इस कायनात में वही कामयाब है, मैं सच कह रहा हूं आपसे मेरे अजीजों, ये सारी बातें तफसील तलब हैं। इस जहान में, इस दुनिया में वही कामयाब है जो उस ले जाने वाले से अपने कल्बी रिश्ते को बरकरार कर ले। वो ले जाने वाला तैयार है, जाने वाला चाहिए। अगर तुमने रिश्ता कल्बी बरकरार कर लिया तो वो तुमको ऊपर करेगा, 8 दर्जे पर लाएगा, 9 दर्जे पर लाएगा, 10 दर्जे पर लाएगा, बुलंदी की तरफ माइल करता चला जाएगा। ये कमाल अंबिया इलाही मुरसलीन है कि जो जाना चाहता है उसे कमाल की मंजिल तक ले जाएं। तवज्जो कीजिए, इसीलिए परवरदिगार आलम ने पहले नबी भेजा, बाकी बाद में है। कि अगर कोई भी अपने नफ्स के एतबार से रिश्ता बरकरार करना चाहे नबी से, तो यह ले जाने के लिए मौजूद हो। और ये शायद मैं जवानों के लिए एक अजीब सी बात कह रहा हूं, न सुनी हो इस एतबार से, देखिए तवज्जो करें इस पर, कि नफसानी एतबार से, रूहानी एतबार से एक रिश्ता कायम होना चाहिए। अच्छा, यहां कितने ऐसे बैठे हैं कि जिनका मसलन इमाम हुसैन से नसबी रिश्ता है? जरूरी नहीं है कि हो, अगर है भी, आपने परदादा के नाम तो जानते नहीं ठीक से, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं, लेकिन और उन आपके जो नस्ल में पांचवें पुश्त में जो आपके दादा गुजरे हैं उन पर यह जुल्म हुआ है, कहा जी हमने भी सुना है, यही होता है कि नहीं होता? और लेकिन इधर एक कहा या हुसैन, उधर आंखें अशुबार, ये किस रिश्ते की अलामत है? ये उस रूहानी रिश्ते की अलामत है। इस रिश्ते को बरकरार होना चाहिए। नबी घर से बाहर निकल करके आवाज देता है, कौम जमा होती है, किस रिश्ते की अलामत है? रूहानी रिश्ते की अलामत है। और जब कौम ज्यादा बदतर हो जाए अपने रिश्ते को, रूहानी रिश्ते को नबी से न जोड़ सके, अजाब इलाही आता है। और आप देख लीजिए, अजाब आया जनाबी नूह के कौम पर, अजाब आया, पूरी कायनात डुबो दी परवरदिगार आलम ने, क्योंकि नबी, और कौन बचा जिसका रूहानी रिश्ता नबी से बाकी था? जिसका रूहानी रिश्ता नबी से बाकी था वही बचा। और नफ्सियाती रिश्ता, जिस्मानी रिश्ता, मादी रिश्ता था मगर डूब गया। बात आपके सामने है, अपना बेटा है लेकिन कुरान कहता है इन्नहु लैसा मिन अहलिक। ये किस लफ्ज की बात है? ये जुमला बीच में सुन ले कि जनाब नूह ने दुआ की, परवरदिगार इन्नबनी मिन अहली व इन्न वादकल हक, ए परवरदिगार ये बेटा मेरा अहल है, तेरा वादा बरहक है क्या? चूंकि परवरदिगार ने वादा किया था कि हम तुमको तुम्हारे अहल को बचाएंगे, तुमको तुम्हारे अहल को बचाएंगे। बेटा डूब गया, जनाब नूह ने परवरदिगार की बारगाह में सवाल किया, इन्नबनी मिन अहली व इन्न वादकल हक, मेरा बेटा मेरे अहल से है, तेरा वादा बरहक है। नतीजा क्या निकला कि क्यों डूबा? आवाज आई, नू इन्नहु लैसा मिन अहलिक, ये तुम्हारे अहल से नहीं है।
और ऐसी बात मत करो जिसका तुम्हें पता ना हो। कुरान की आयत है ये, इन्नी आयतुकान तकून मिनल जाहिलीन, वो तुम्हें नसीहत कर रहे हैं ऐसा ना हो कि ना जानने वालों में से हो जाओ। ये खुदा का लहजा जनाब नूह से इन्नबनी में नहली के जवाब में, यानी दो चीजें जनाब नूह ने कहा, इन्नबनी मिन अहली, परवरदिगार मेरा बेटा मेरे अहल से। खुदा ने क्या कहा, इन्नहु लैसा मिन अहली, कि तुम्हारे अहल से नहीं है। बेटा तो है, इबनी को नहीं काटा, यानी इबनियत बाकी है, अहलियत बाकी नहीं है। यानी मुमकिन है कि पैगंबर से जिस्मानी रिश्ता हो और रूहानी रिश्ता ना हो। तवज्जो कीजिएगा, मैं अपने मौजू के तहत दर्ज कर रहा हूं आपसे कि मुमकिन है किसी नबी से जिस्मानी रिश्ता बाकी रहे लेकिन रूहानी रिश्ता बाकी ना रहे। खुदा ने यह नहीं कहा कि यह तुम्हारा बेटा नहीं है, नहीं बेटा तो है, जिस्मानी रिश्ता बाकी है। कहीं नहु लैसा मिन अहलिक, ये तुम्हारे अहल से नहीं है, यानी तुम्हारी और इसके दरमियान जो रिश्तेदारी है वो इब्नियत बाकी है, अहलियत खत्म हो गई। और जो चीज नजात दिलाने वाली है वो इब्नियत नहीं है, अहलियत है। इब्नियत से नजात नहीं मिलेगी, अहलियत से नजात मिलेगी। ज़ौजियत भाई से नजात नहीं है, अहलियत भाई से नजात है। एक सलावत पढ़ दे मुहम्मद और आले मुहम्मद। वरना जनाब नूह जनाब लूत दोनों की बीबियां खतरे में आ गई, कुरान बाकायदा बयान कर रहा है। बहरहाल तो नबी का काम यह है कि जिसके अंदर जितनी सलाहियत है उसको ले जाए, एक मरहला। तवज्जो कीजिएगा, और ये पूरा एक सिलसिला है, आप पूरे सिलसिले को जनाब आदम से जनाब खातम तक एक साथ देखें एक नजर में। जैसे मैं इस वक्त पूरे मजमे को देख रहा हूं, कोई एक लव इंसान मेरी नजर में नहीं, पूरा मजमा मेरी नजर में है। पूरे सिलसिले नबूवत को नजर में देखें आप, एक साथ देखें जनाब आदम से जनाब खातम तक, क्या नजर आएगा कि जनाब आदम इस कारवां इंसानी को लेकर के चले, एक मंजिल तक पहुंचाया, कब वापस आओ दूसरा जाएगा। क्यों तुम यहीं तक ले जा सकते थे? तवज्जो मेरे अज़ीज़, ऐसा नहीं है, मैं जुमला कह रहा हूं तो गौर कीजिएगा, ऐसा नहीं है कि जनाब आदम और आगे ले जा सकते थे, खुदा ने मना कर दिया। नहीं, जनाब आदम यहीं तक ला सकते थे, इसके आगे नहीं। बात तशरीई नहीं है, तकवीनी है। जनाब आदम में इतनी ही सलाहियत है जहां तक पहुंचा दिया। जैसे मसलन आपने एक 40 वाट का बल्ब लगाया और आप दिन भर दुआ करें परवरदिगार आलम इससे इसको मरकरी बना दे, मुमकिन है? इसके नूर को इजाफा करते, कुछ नहीं हो सकता, इसमें इतनी ही ताकत है। का फिर का अगर आपको नूर को बढ़ाना है तो इस बल्ब को निकालिए, 60 वाट का लगाइए, बढ़ जाएगा। हो ठीक है, उसको आदत पड़ गई आंख की 60 वाट तक की, अब कम लगने लगा। क्योंकि आप देखिए अगर कहीं लाइट ना हो और उसमें आप 20 वाट का बल्ब जलाए, हाँ जी जी लाइट आ गई, खुशी होती है। कुछ देर के बाद कम लग रही है कुछ ये, क्यों? चूंकि जहन उसको देखने का आदि हो गया। मेरे अजीज, गौर करें मैं कहना क्या चाहता हूं, मिसाल पर तवज्जो करें क्या कहना चाहता हूं। जहन देखने का आदि हो गया। अभी तो कुछ देर पहले आप कह रहे थे कि लाइट नहीं काफी अच्छी है, कहा नहीं ठीक है लेकिन काश और बेहतर होती। क्यों? क्योंकि मालिक ने इंसान को बनाया ऐसा है कि कमाल तलब है। एक सलावत पढ़े मोहम्मद और आले मोहम्मद। खुदा बंदे आलम ने बनाया ही ऐसा है कि कमाल तलब है, इतना मिल गया और चाहता है, और मिल गया और चाहता है। ये इंसान की फितरत है। अब यह है कि डायरेक्शन किधर है इस चाहने का, मादियात या मानवियात। जब मादियात में चाहता है तो हमान और शद्दाद और नमरूद और फिरौन, और जब मानवियात में चाहता है तो मूसा और ईसा और याकूब और यूसुफ, दोनों तरफ वही कैफियत है। चाहे बहरहाल का इसको निकालो, 40 वाट का 60 वाट का लगाओ, खूब लगा दिया निकाल के, कुछ देर के बाद उसकी भी आंख आधी हो गई, काश और तेज हो जाता ये नूर। अजीब, 60 वाट के बल्ब खोला, 100 वाट का लगा दिया, कहा ये ठीक है। कुछ देर बाद लगा कि नहीं ये और इससे ज्यादा हो,
होता है कि नहीं होता इस तरीके से, होते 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 सुबह हो गई, सूरज निकल आया। कहा जी हां ये है कोई बात। होते होते सूरज निकल आया, कहा ये हुई तो कोई बात, अब रोशनी हुई चारों तरफ। और उसके बाद फिर वही सिलसिला, सूरज डूब गया, फिर सौदे शुरू किया, घटाते चले गए जीरो की तरफ, फायदा क्या हुआ। जनाबे आदम मसलन, मैं नौजबिल्ला जैसा निकलना चाहता, एक हद तक उनकी हिदायत है, मालिक ने उतना दिया, बशरिया ने परवरदिगार और आगे जाना है, आदम तुम आ जाओ हम दूसरा भेजते हैं, इसे आप 40 वाट के बाल निकाल के 60 वाट का लगा दें। इसी तरीके से कारवाने हयात इंसानी को, कारवाने कुर्ब परवरदिगार जो इंसानों के दरमियान है, जो अपने मालिक तक जाने का जज्बा इसके अंदर मौजूद है, जो कमाल पे जाने की ताकत इसके अंदर मौजूद है, वो जज्बा इसे परेशान कर रहा था कि मालिक इतने बरहम काने नहीं है, कुछ और आगे चाहिए। नबियों को बदलता रहा, रसूलों को भेजता रहा, जब शऊर इंसानी अपने कमाल की मंजिल पर आ गया तो रसालत का सूरज निकाला। जब कमाल की मंजिल पर आया इंसान और इंसानी कारवां जीरो वाट से शुरू करके परवरदिगार आलम ने यहां तक पहुंचा दिया, तब रसालत के सूरज को निकाल दिया, आ गया, अब इससे ज्यादा कुछ नहीं, अब कोई बल्ब उसके सामने जल नहीं सकता, अब कितना ही बड़ा बल्ब लगाओ अंधेरा नजर आने लगेगा, खत्म करो हटाओ जल्दी से। अब जो हमने पैगंबर को देकर के भेजा है, ये आफताबे रसालत है, इसके यहां जो कैफियत पाई जाती कहीं नहीं पाई जाती। देखिए किताबों को मनसूख करना, शरीयतों को मनसूख करना, ये हमारे और आपके लिए लफ्ज हैं, मैं एक लफ्ज कह रहा हूं, आप पहले नजर से गौर कीजिएगा, शरीयत मनसूख हो गई है, तौरात मनसूख हो गई, और इंजील मनसूख हो गई, और जबूर मनसूख हो गई है, ये मनसूख करना हमारे लिए लफ्ज है, वरना बिल्कुल ऐसे है कि सूरज निकल आए आप बल्ब जलाना शुरू करें, या मरकरी जला दी, वहां हाइड्रोजन जला दिए, बेकार है, बेकार है, इसके सामने नूर आ ही नहीं सकता। जब कुरान आ गया तो बेकार है, हटाओ जल्दी से सामने से। अगर मैंने नबूवतों और रिसालतों का नक्शा आपके सामने सही पेश किया हो, एक बाहरी खाका तस्वीर आपके जहन में आई कि नबियों की तब्दीली, रसूलों की तब्दीली, शरीयतों की तब्दीली, किताबों की तब्दीली क्यों है, देखिए कारवाने इंसानी कमाल की तरफ जा रहा है, कमाल की तरफ, जब पैगंबर तक बात आ गई, और ये यानी मैं कैसे अर्ज करूं, आप देखें जब आप बल्ब जलाते हैं तो ये बल्ब क्या करता है, कहिए जो उसके सामने बैठे रहेंगे सबको रोशन कर देगा, काम है कि नहीं, ये नूर काम ही ज़ाहिरुन बिनफ्से मुज़हिरुन लिग़ैरिह, कि जो खुद अपने आप को जाहिर करता है दूसरों को भी जाहिर रोशन कर देता है, कमाल यह है नूर का। जब चराग नबूवत जला तो उसका कमाल यह है कि रोशन करे आसपास, लेकिन कितना रोशन करेगा कि जितना इसमें खुद ताकत है उतनी तो रोशन करेगा यह, और जब इससे ज्यादा बल्ब लगेगा तो और रोशन करेगा, सूरज निकल आया तो और रोशन कर दिया उसने, यानी कारवाने इंसानी जनाबे आदम से जो चला था जनाबे खातम तक कमाल की मंजिल पर जा रहा था। इंसान में कमाल की जुस्तजू बाकी है या खत्म हो गई, कमाल की जुस्तजू इंसान में बाकी है या खत्म हो गई, क्या बाकी है, क्योंकि इंसान बाकी है, फितरत बाकी है, जब फितरत बाकी है, इंसान बाकी है, जुस्तजू बाकी है, तो अगर आप सूरज के बाद दूसरा बल्ब जलाएंगे तो क्या होगा, क्या फितरत इंसानी पर बार है, क्यों जो सूरज देख चुका वो किसी बल्ब पर कैसे काने होगा, और जब फितरत इंसानी पर बार है तो कभी है, और जब कभी है तो फेल खुदा फेले कभी करता ही नहीं। मालिक तूने कुरान में कहा कि मन नन सख मिन आयतिन और नुन से हा नाते बेखैरिम मिन हा,
कि जब तक हम किसी आयत को उससे बेहतर न ले आए, न उसे भूलने देते हैं, न उसे मनसूख होने देते, जब तक कि हम कोई बड़ा बल्ब न ले आए, निचले वाले बल्ब को खामोश नहीं होने देते, फ्यूज नहीं होने देते, हटाने नहीं देते, है कि नहीं है? उससे बेहतर लाएंगे। ए मेरे मालिक, जब तेरे कारखाने कुदरत में सबसे बेहतर पैगंबर थे तो तूने पैगंबर को पेश कर दिया। मालिक, जनाबे नूह की तरह इन्हें बाकी रख, जब तक कायनात रहे पैगंबर रहे, क्या जरूरत तो दुनिया से जाए, क्योंकि जब ये चले जाएंगे तो रोशनी कम पड़ जाएगी। रोशनी कम पड़ जाएगी माने क्या है? जो कारवाने इंसानी कमाल की तरफ बढ़ रहा था ऊपर, वो नीचे आना शुरू होगा। और ये मकसद है खुदा के खिलाफ है, तवज्जो करें, ये मकसद है खुदा के खिलाफ है। यानी लगभग है कि जिस कारवान का आप ऊपर की तरफ ले गए, फिर नीचे की तरफ ला, फायदा क्या हुआ ले जाने का? और जब पैगंबर चले गए तो यही होगा। है किसी मुसलमान में ताकत जो उस मसले का जवाब दे कि हुआ क्या उसके बाद? क्योंकि नफूस को ले जाना है, नफूस के लिए राबता जरूरी है। बात खाली कहने की नहीं है कि हमने कह दिया आपने कर लिया, ये नहीं है मसला खास सिर्फ, बल्कि एक कल्बी राबता पैदा करना है उस चीज से। कुरान सिर्फ यही नहीं है जो हमारे सामने मौजूद है, हकीकत है कुरान से राबता करो, अल्फाज है कुरान से राबता और है, हकीकत है कुरान से राबता और है। मतलब वही कि तेरे वजूद पे जब तक न हो नुज़ूल किताब, तेरे वजूद पे जब तक न हो नुज़ूल किताब, गिरह गुशा है न राजी न साहिब कशाफ। इकबाल कह रहे हैं, दो तफसीरों का नाम लिया उन्होंने, फखरुद्दीन राजी और ज़मख़शरी की कशाफ, कि इनसे कुछ नहीं होने वाला जब तक तुम्हारे वजूद पर किताब नाजिल ना हो। वजूद पर किताब नाजिल ना हो के मानी क्या है? जब तक तुम्हारा बातनी राबता कुरान से पैदा ना हो, हकायक़े कुरानिया जब तक जहन में ना उतर जाए, दिल में ना उतर जाए, इससे कुछ नहीं होने वाला। हकीकत कुरान कौन है? अब यह बात बहुत तफसीली है, हकीकत कुरान कौन है? वजूद पैगंबर। मैंने शायद इससे पहले कभी कहा हो लेकिन मैं अब दोहराऊंगा नहीं, वजूद पैगंबर हकीकत कुरान। आली तरीन मराहिल पैगंबर आए उसके बाद वापस। है कोई इंसान जो जवाब दे क्या है, कौन है पैगंबर के बाद जो नफूस इंसानी को ऊपर ले जाए? मौजूद होना चाहिए, कायनात में मौजूद होना चाहिए जो नफूस इंसानी का। सहाबा में ताकत है कि जितनी जितनी जरफियत पैगंबर के अंदर थी, उसी जरफियत से कारवाने इंसानी को आगे ले जाएगा, सवाल ही नहीं पैदा होता। आज तक किसी ने यह दावा नहीं किया पैगंबर की बात कोई उस तरह का मौजूद है। मालिक, मुसलमान तो खामोश है, तू कुछ बोल। जो मेरे अजीजो, मेरे परवरदिगार, सारे फिरके मुसलमानों के खामोश है, कोई पैगंबर जैसा नहीं है कायनात में। तूने जब आखिरी आयत को वहां तक पहुंचा दिया, खत्म क्यों किया इस सूरज को? बाकी रखना चाहिए था, अकलन कभी है। खुदा आवाज देगा, आयत पूरी पढ़ो। खुदा आवाज देगा, आयत पूरी पढ़ो। तो पूरी पढ़े क्या है? मन मनसख मिन आयतिन उन से, हम किसी आयत को न मनसूख करते हैं न मिटने देते हैं। मन मनसख मिन आयतिन उन से नाते बेखैरी मिनहा औ मिसलहा। जब तक जब तक हम या उससे बेहतर न ले आए या उस जैसी न ले आए, जनाबे आदम से खातम तक, जनाबे खातम तक सिलसिला कमाल की तरफ गया, सैरे सऊदी है। और जब सूरज निकल आया, दुनिया रोशन हो गई कमाल इलाही से, तो अब का इससे बेहतर तो मुमकिन नहीं है, अब इस जैसा आएगा कि जो इसकी तरीके से लोगों के नफूस को ऊपर ले जाए, जिसमें सलाहियत मौजूद है। अब कौन है?
मैं पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूं, तमाम चैलेंज कर रहा हूं कि आप बयान करें कौन है जो पैगंबर के बाद पैगंबर जैसा है। लाल नाम पेश करे दुनिया एक नाम कि जब पैगंबर के बाद कोई जुरात तो करे इस तरीके की कि जब पैगंबर के बाद पैगंबर जैसा हो। हां एक नाम है, एक नाम। और यूं ही नहीं दलील होने चाहिए, वरना इस तरह तो क्या फायदा हुआ। दलील होनी कौन है वो इंसान। दलील देखिए आप कुरान मजीद ने बहुत से दलीलें दी हैं। मैं एक बात आपके सामने रख रहा हूं, पैगंबर पर पहली वही आई, इकरा बिस्म रब्बिक अल्लज़ी खलक, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इकरा बिस्म रब्बिक अल्लज़ी खलक। बात हुई, वही आ गई गारे हिरा में, सारी चीजें हुई। मौलाए कायनात कहते हैं या रसूल अल्लाह इन्नी समिअत रन्नतन, हमने चीख की आवाज सुनी है। महादिहिर रन्ना, ये चीख कैसी थी। पैगंबर मुस्कुराए, कहते हैं या अली इन्नका तस्मऊ मा अस्मा। वह तरा मा अरा। जब पैगंबर पर वही आती है, पैगंबर मजमे में बैठे हुए हैं, तमाम सहाबाए कराम का मजमा जो पैगंबर को घेरे रहते हैं अफराद, इस शम के गिर्द परवाने, आज तक परवाने के बारे में यह तय ना हो सका कि यह जान देने आता है या शम को बुझाने आता है। लोग बैठे हुए हैं पैगंबर के चारों तरफ, अफराद हैं, चाहने वाले हैं, कोई तकल्लुफ नहीं है उसमें, पैगंबर से इश्क करते हैं। अचानक पैगंबर खामोश हुए, पेशानी पर पसीना है, हालत बदली हुई है। कुछ देर के बाद आंखें खोली, या रसूल अल्लाह क्या हुआ। का अभी जिब्राइल आए थे और ये कह रहे थे। इसके माने जो जिब्राइल कह रहे थे वो यही सुन रहे थे। जो जनाबे जिब्राइल कह रहे थे वो सिर्फ ये सुन रहे थे, बाकी लोग नील बटा सन्नाटा। क्यों का जिस फ्रीक्वेंसी पर जिस हाई पावर फ्रीक्वेंसी पर जिब्राइल बोल रहे हैं वो फ्रीक्वेंसी किसी के पास है ही नहीं। देखिए इंसान एक, आप मुझसे भी सब मसाइल हम नहीं कहना चाहते, आप मुझसे बेहतर जानते हैं, एक मखसूस फ्रीक्वेंसी पर इंसान सुनता है। उससे ऊपर चली जाए तो नहीं सुन पाएगा, उससे नीचे आए तो नहीं सुन पाएगा। चीटी की आवाज आप नहीं सुनेंगे, जनाब सुलेमान सुन लेंगे, है क्या नहीं है। तो ये जिस हाई पावर फ्रीक्वेंसी या जिस फ्रीक्वेंसी पर जनाब जिब्राइल बोल रहे हैं किसी की समाअत उस फ्रीक्वेंसी से मुताबिकत करती नहीं। जबकि मसला समाअत का नहीं है, मसला इससे दकीक है, कभी अर्ज करूंगा आपके सामने कि अभी इतने सुने। जिस फ्रीक्वेंसी में बोल रहे हैं किसी की फ्रीक्वेंसी मुताबिकत नहीं कर रही। क्यों, क्योंकि नबी में जो सलाहियत है किसी में नहीं है कि नहीं। ये बात जो पैगंबर के अंदर सलाहियत, जितने सहाबा कराम बैठे हैं कोई भी जनाब जिब्राइल को न देख सका, न जनाब जिब्राइल को देख सका, न जनाब जिब्राइल की आवाज सुन सका, यानी न किसी के बसारत में इतनी ताकत, न किसी के समाअत में इतनी ताकत। तवज्जो करें, न बसारत में इतनी ताकत है, न समाअत में इतनी ताकत है। और पैगंबर मौलाए कायनात से कहते हैं या अली इन्नका तस्मऊ मा अस्मा व तरा मा अरा। ऐ अली तुम वो देखते हो जो मैं देखता हूं, तुम वो सुनते हो जो मैं सुनता हूं। एक सलावत पढ़े मोहम्मद रा। नारा
अच्छा जनाब मौला कहना आपने क्या कहा था, समितो रन्नतन, मैंने सुना है। आप किसी आपके सामने कोई बच्चा है वो कहे कि बाबा या पापा जो भी कहना चाहें आप, मैंने बाहर देखा है कि ये हुआ, आप कहेंगे हाँ वो मैंने भी देखा है, खत्म हो गई बात। तुमने देखा है, बात पास्ट टेंस में है। सवाल, या रसूलुल्लाह मैंने आवाज सुनी है, पैगंबर कहते जो तुमने सुना है वो मैंने भी सुना है, या जो मैंने सुना है वो तुमने सुना है, यही तो होना चाहिए था। पैगंबर ने क्या कहा, जो मैं सुनता हूं वो तुम सुनते हो। तवज्जो करें आप, तो यहां तो अरबी का मसला नहीं है ज्यादा। इन्नका सिगा, सिगा मुजारे का सिगा है, मुजारे में इस्तेमरार होता है, जरायान है। जो मैं सुनता हूं अभी या कभी, जलवत में, खलवत में, तूर पर, इधर उधर, गार में, अंदर बाहर, फलक पर, मलक पर, जहां पर भी, जो मैं सुनता हूं वो तुम सुनते हो, जो मैं देखता हूं वो तुम देखते हो, यानी तुम्हारी बसारत भी मुझ जैसी, तुम्हारी समाज भी मुझ जैसी। सलावत पढ़ो मोहम्मद और आले मोहम्मद। ये एक हदीस है, तवज्जो करें, ये एक हदीस है कि जो मैंने आपके सामने पेश की, कितने ऐसे वाकयात हैं। अच्छा छोड़िए, तमाम वाकयात का छोड़िए, कुछ लोगों के जुमले सुनिए। कुछ साल के बाद जब मौलाए कायनात ने आकर के मस्जिदुन नबी में नमाज पढ़ाई, नमाज पढ़ाई मौलाए कायनात ने, तो नमाजियों ने ठंडी सांस ली। और जब नमाज तमाम हुई, मौला पलटे तो कहा, या अली आज वो नमाज पढ़ी जो रसूल के पीछे पढ़ते। अगर पैगंबर जैसा नहीं है, गरज से खिलकते कायनात पर हरफ आएगा। जवाब दो, गरज से खिलकते कायनात पर हरफ आएगा। सूरज आफताब रिसालत जब चमका तो कैसे गुरूब हुआ, और जब गुरूब हुआ तो नफूस इंसानी जो कमाल की मंजिल पर जा रहे थे अब नीचे की तरफ आना शुरू होंगे। वो सैर जो सोगी थी नुजूली होगी, कोई लाओ ऐसा जो कारवां में हयात इंसानी को वहां पर रोके जहां पैगंबर रोक रखे थे। लाओ कोई इस तरह का इंसान, वो सिवाय मौलाए कायनात के कोई नहीं। कुरान मजीद दलील दे रहा, अनफुसना वअनफुसकुम, नफ्स से पैगंबर कौन, खुदा अली इब्ने अबी तालिब। नफ से पैगंबर यानी नेक्स्ट टू पैगंबर, वो तमाम सलाहियतें जो पैगंबर के अंदर मौजूद है मौला कायनात के अंदर मौजूद है, कोई तकल्लुफ नहीं इसे कहने में। वो तमाम सलाहियतें, या अली अंत मिन्नी बेमंजिलते हारून मिन मूसा इल्ला अन्नहु ला नबिया बादी। नबिया बादी क्यों नहीं, क्योंकि जरूरत नहीं है, बिल्डिंग मुकम्मल हो गई, अब क्या जरूरत है। वो जरूरत की बुनियाद पर खत्म हो रही है, सलाहियत की बुनियाद पर नहीं। सलाहियत मौजूद है इन अंतमिन्नी बेमंजिलत हारून मिन मूसा, वही सलाहियत है, क्योंकि हारून नबी है जनाब मूसा के बाद, इल्ला तुम नबी नहीं हो, सिर्फ ये। यानी कारवाने हयात इंसानी को मैं जहां से बात शुरू कर चुका था पहुंच भी नहीं पाया उस जुमले तक, कारवाने हयात इंसानी को जनाब आदम से लेकर के चले, ये इल्लत तो हमारी समझ में आई कि जनाब आदम से जनाब खाई के बाद एक नबी बदल रहा है। क्यों बदल रहा है, मैंने आपके सामने अर्ज किया, पैगंबर के बाद कोई होना चाहिए मौजूद है। ये आइम्मा क्यों तब्दील हो रहे हैं के बाद एक, क्योंकि यहां तो कारवान को अब नीचे नहीं लाना, वही रोकना है, अब क्यों, तवज्जो करें, अब इस पर इंशाल्लाह गुफ्तगू करूंगा बाद में, अब क्यों तब्दील हो रहे, सोचिएगा आप भी। तो कम से कम जहां से मैंने शुरू की थी बात, वह जुमला कह दूं, फिर उसके बाद आगे नहीं बढ़ सका। हमारे लिए जरूरी है कि मारिफत इमाम जो मारिफत परवरदिगार है, तवज्जो करें, मारिफत किसी इमाम की अगर हासिल करना है, दो तरीके उसके बहुत आसान, वेरी इजी। कौन से दो तरीके हैं, इन्होंने क्या कहा, इन्होंने क्या किया। कितना आसान है समझना इमाम के लिए, इन्होंने क्या किया और इन्होंने क्या
कहा, अगर इन दो चीजों पर इंसान गौर कर ले तो हमारा घर का माहौल मारिफत इमाम का माहौल बन जाए। जहां बच्चों को बिला वजह के किस्से सुनाते इसके न सर न पैर, वहां कोई एक इमाम का वाकया सुनाओ। कहानी सुनाना है, स्टोरी सुनाना है, इमाम की कहानी सुनाओ। कोई कभी खैबर का तस्करा हो, कभी खंदक का तस्करा हो, कभी गदीर की बातें हो, कभी अली इब्ने यक्तीन का तस्करा हो, कभी मूसा इब्ने जाफर के अलैहिस्सलाम की गुफ्तगु हो, कभी इमाम सादिक के हयालत बयान हो। याद नहीं है, किताब खोलिए, एक सेशन होना चाहिए वीकेंड पर कम से कम, जहां पर मुअज्जफ है वीकेंड पर बाहर जाना है। बच्चों की जिम्मेदारी है, यूं है, हजार जिम्मेदारियां याद है, एक जिम्मेदारी यह भी है, वीकेंड आएगा किसी इमाम के एक वाकये को पढ़ेंगे तब बाहर चलेंगे। बच्चा इंतजार करेगा इमाम के वाकये को सुनने के लिए, ताकि इसके बाद हमें बाहर जाने को मिलेगा। इस तरह इंसान को सेट करना चाहिए जैसे परवरदिगार आलम ने किया है, एक घर का माहौल मारेपति माहौल बन जाए। वरना ये जगह तो मौजूद ही है फर्ज इन इमाम से करीब होने के लिए, तय है फर्श अजा, लेकिन सिर्फ यहीं तक हमको महदूद नहीं रखना चाहिए अपने आप को। यहां से चार्ज हो और फिर जाकर के इस लाइट को दे दूसरों तक, और जब कमी महसूस हो तो फिर मजलिस में आके बैठ जाएं, है ना। मोबाइल देखिए, आपने मोबाइल लगाया, चार्ज हो गया, अब चलता रहा कुछ देर तक, जब बैटरी फिर लो होने लगी फिर चार्जिंग पे लगाओ इसको। इसी तरह कुलूब इंसानी है, जब दिल पे जंग लगने लगे मजलिस में आके बैठ जाओ, खुद ब खुद जंग धुल जा चला जाएगा। लिहाजा इस फर्शियाजा की बका के लिए हमसे जो भी मुमकिन है हमें करना चाहिए। अपना वक्त दें, अपना माल दें, वक्त आ जाए तो अपनी जान दें। ये फर्शियाजा इतनी आसानी से हम तक नहीं पहुंचा, बड़ी जानें दी गई हैं इसके लिए, बहुत कुछ हुआ है इसके लिए। खुशनसीब है वो लोग जिनका कुछ आले मोहम्मद के काम आ जाए। आप देखिए, बाहर जब मैं आता मुझे मंजर दिखता है, इतना अच्छा लगता है देख करके, जी चाहता है मजलिस का सवाब उन्हें दे दूं, ये तबर्रुक पैक करने का सवाब उनसे ले लूं। बेचारे बैठे हुए, जमीन पर बैठे हुए तबर्रुक पैक कर रहे हैं ताकि मोमिनीन को तकसीम हो गई। मामूली सवाब रखता है ये, हमें एहसास नहीं है उसका। यहां तो आप हमें बैठे देख रहे हैं, इतना बड़ा मजमा मुझे देख रहा है, उन्हें कौन देखता है बेचारों को? उनको हुसैन इब्ने अली देख रहे हैं, जिन्हें कोई नहीं देखता उन्हें मौला खुद देख रहे हैं। कितनी सब मामूली चीज है ना, ये बेचारा रोड पर खड़ा हुआ, न मल्ली सुन पा रहा, ना कुछ कर रहा, खाली हाथ में वो लिए हुए, यहां जाइए वहां जाइए, गाड़ी पार्क कीजिए वहां पार्क कीजिए, मामूली मसला है उसके सवाब के लिए। محمد وآل محمد صلوات کاروان حیات انسانی کا مسئلہ ہے کہ انسان جس کمال تک جانا چاہتا ہو کوئی لے جانے والا موجود ہو اور پیغمبر کے بعد یہ سلسلہ رکا نہیں بلکہ پیغمبر کے بعد یہ سلسلہ اسی طریقے سے باقی رہا جس لیول تک معرفت کے قرب کے کمال کے جمال کے صفات الہی کے جس لیول تک اس کاروان کو پیغمبر لے گئے اسی جگہ پر اس کاروان کو روک دیا اور اس کے ساتھ وہاں تک لے جانے والے افراد موجود ہیں آج بھی یہ غیب میں شخص موجود ہے کہ جو وہ غیب میں نہیں ہے بلکہ ہم اس سے غیب میں ہیں غیبت میں ہم ہیں ہمارے پردے ہیں آنکھوں پر کہ ہم اسے نہیں دیکھ پا رہے وہ تو ہمیں دیکھ رہے ہیں آج بھی انسان موجود ہے کہ جو جتنا کمال پہ جانا چاہتا ہے ان کے طرف سے فیض جاری ہے
अपने अंदर अहलियत पैदा करो, हम तुम्हें बुलंद करते चले जाएंगे। और अब सोचिए कि जहां जरफियत भी खूब हो और ले जाने वाला भी मौजूद हो, इंसान किस मंजिल पर पहुंचता है? इतना बुलंद होता है इंसान, इतना बुलंद होता है कि मासूम जबान कहती है इन्ना लिल अब्बासी इंदल्लाही तबारक व तआला मंजिलतन यग्बतुहू बिहा जमीउ शुहदाए यौमल क़ियामा। अल्लाह के नजदीक अबुल फजल अब्बास की वो मंजिलत है जिस पर कयामत के दिन सारे शुहदा रश करेंगे। अगर कोई खतीब कहता है तो आप कहते मुबालगा कर रहा है, इमाम की जबान है। सारे शुहदा कयामत के दिन मकाम जनाब अब्बास पर रश करेंगे। यह मकाम किस चीज की बुनियाद पर है? कुव्वत बाजू की बुनियाद पर? जी नहीं, कुव्वत बाजू के जौहर तो अब्बास के करबला में दिखे ही नहीं। ऐसा नहीं है कि जनाब अब्बास करबला में लड़े नहीं है, जंग नहीं की। नहीं, जंग भी की है जनाब अब्बास ने, लड़े भी है जनाब अब्बास, लेकिन जो हक था जंग का वो जनाब अब्बास नहीं कर सके। वरना जनाब अब्बास जैसा जंग करने वाला इंसान बहुत ज्यादा हो गया। मैं घड़ी देख नहीं पाया शुरू में, मजबूर होकर मुख्तसर करूं, लेकिन बहरहाल जितना मुमकिन है। रोजे आशूर देखिए, ऐसा नहीं है कि करबला की जंग जिस तरह हम लोग, क्या मैं मिसाल नहीं देना चाहता, इस तरीके से हो रही थी, सब बैठे देख रहे थे जंग को कि अब एक गया फिर दूसरा गया, इस तरह से नहीं है। हर इंसान अपनी जिम्मेदारी पर लगा हुआ है। जिसको हुसैन ने, जो इमाम हुसैन ने जो जिम्मेदारी दी है अली सलात व सलाम, वो जिम्मेदारी पर लगा हुआ है। पूरी फौज का आलम जनाब अब्बास के हाथ में। यानी क्या मतलब इस अलम का? कि आखिरी वक्त तक इस अलम को बुलंद रहना है। क्यों? क्योंकि ये निशाने फतेह शब्बीरी का ऐलान है। जैसे आप देखें किसी मुल्क का अगर झंडा गिरा दिया जाए, इसके माने मुल्क हार गया, दूसरे लोग जीत गए, फौरन पहुंच के अपना झंडा नस्ब करते हैं लोग। ये ऐलान कामयाबी किसके हाथ में है? जनाब अब्बास। जनाब अब्बास की जिम्मेदारी क्या है? जनाब अब्बास की जिम्मेदारी है खेमों के करीब फौजें ना आने पाए। इतनी शरीफ नहीं थी फौजें करबला के मैदान में कि दूर से खड़ी देख रही हो, आकर के जो आ रहा जंग कर रहा फिर वहीं खड़े। नहीं, एक तरफ खेमों के एक पुश्त पर खंदक खोदी गई जिसमें आग जल रही है कि दुश्मन उधर से ना आ जाए। एक जानिब से इमाम हुसैन की एक एक फौज के एक एक सिपाही जाकर के जंग कर रहे हैं। एक रूह को अबुल फजल अब्बास अकेले बचाए हुए हैं। इसीलिए मक्तल कहता है सबसे आखिरी जो शख्स हुसैन इब्ने अली की तरफ से मैदान कारदार में आया है जनाब अब्बास है। अब ये मराहिल तहकीकी हैं, आपके सामने हैं। फौजें अबुल फजल अब्बास के खौफ से दूर है और जैसे करीब होना चाहती है अली का शेर हमला करता है। यह जिम्मेदारी है जनाब अब्बास की। मक्तल इसको लिख रहा है, मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूं। चारों तरफ से खेमों को बचाए हुए हैं अब्बास, बच्चे मुतमईन हैं, जनाब अब्बास जिंदा हैं। बीबियां खेमे में सुकून से हैं। क्या मजाल के कोई तीर खेमे तक आ तो जाए, क्योंकि अब्बास जिंदा हैं। क्या मजाल कोई शकी नजर भर के खेमों को देख तो ले, क्योंकि अब्बास जिंदा है। खेमों का तिलाया फिर रहे हैं, जिस तरफ जाते हैं फौजें खुद ब खुद भागती नजर आती हैं। इसी आलम में और इधर से फौज जा रही है, अभी कोई गया, अभी कोई गया, इसकी खबर भी नहीं है जनाब अब्बास को। जनाब अब्बास अपने काम पे मसरूफ हैं। इसी आलम में जनाब जुहैर आए का, अब्बास घोड़े से उतरो तो मैं बाबा की एक बात बताना चाहता हूं।
मक्तल के जुमले जनाब अब्बास ने कहा, जुहैर देख नहीं रहा फौजें बड़बड़ के हमला कर रही हैं, ये किसी बात के सुनने का वक्त नहीं है, लेकिन चूंकि तुमने बाबा का नाम लिया है और बाबा की बात सुनाना चाहते हो बगैर सुने मैं नहीं जा सकता, ऐसे ही बताओ मैं घोड़े से नहीं उतरूंगा, ये जुमले हैं, ऐसे ही बताओ मैं घोड़े से नहीं उतरूंगा। जनाब जुहैर ने कहा, अब्बास तुम्हें मालूम है तुम्हारी मां से तुम्हारे बाबा ने क्यों शादी की थी? कि एक बहादुर फर्जंद पैदा हो जो मेरे हुसैन के काम आए। अब्बास ये वही दिन है। मक्तल कहता बस ये सुना कि अंगड़ाई लिया ठोकर मारी रकाब टूट गई। अबुल फजल अब्बास का फरस लचक गया, कहा जुहैर अब तो शज्जे होनी, या जुहैर तुम मुझे जोश दिलाने आए हो, तो अभी मैं तुम्हें वो दिखाऊंगा जो तुमने कभी नहीं देखा होगा। का इतनी गुफ्तगू में कुछ फौज करीब हो गई थी, काबुल फजली अब्बास ने शमशीर निकाली और फौज पर झपटे। का ऐसा लग रहा था कि अब्बास की आतिशी शमशीर किसी नजार पर चल रही हो। और इसी जंग में मारिद से जनाब अब्बास ने जंगे तनबतन की है और शमशीर को न्याम में रखा, मारिद आज मैं तुझको तेरे ही नैजे से मारूंगा। मारिद अरब का उस वक्त का मशहूर नैजाबाज है और अब्बास से नबी अब्बास के सामने है। जंग शोखी नहीं है, लेकिन अली का शेर भी शेर है। तलवार म्यान में कर तो तुझको तेरे नैजे से मारूंगा, और किया अबुल फजल अब्बास ने। तो 100 से ज्यादा लोगों को अब्बास कत्ल करके वापस आए, कम जुहैर देखा ये है अब्बास। जनाब अब्बास ने जंग की है करबला में, लेकिन इस तरीके से जंग करने के लिए दूसरों के तरीके से मैदान में अब्बास नहीं आए। उसी तरीके से तिलाया फिरते फिरते उम्मुल बनीन का लाल एहसास करता रहा कि फौज कम होती जा रही है, और एक वक्त वो आया जब जनाब अब्बास ने घूम के देखा तो कोई नहीं था। करीब आए, हाथों को जोड़ा, सर झुका हुआ है, आका मुझे भी इजाजत दे दें। जुमला सुनाऊं आपको जो मक्तल मैंने आज भी देखा, कहते मौला अब ये सीना तंगी कर रहा है, ए मौला दम घुट रहा है, इजाजत दे ताकि मैं अपने इन दोस्तों का बदला जाकर के लूं। उधार हुसैन इब्ने अली की अपनी मजबूरी कि अगर अब्बास लड़ने की नियत से मैदान में चला गया तो जंग का नक्शा कुछ और होगा, और हुसैन इब्ने अली को असर के वक्त इस जंग को तमाम करना है, असर पर इस जंग को खत्म करना। क्या करे हुसैन? अब तक जब भी तलवार जनाबे अब्बास की निकली है जनाबे अब्बास को रोकना आसान था। अब्बास तुम करबला की अमानत हो, हर जगह रोक रहे थे हुसैन इब्ने अली, वलीद के दरबार से लेकर के हर जगह पर रोका है, लेकिन आज हुसैन कैसे रोके, क्या कहें? अब तक नहीं आने दिया जनाबे अब्बास को? तुम लश्कर के अलमदार हो, तुम लश्कर के अलमदार हो, अगर तुम चले गए अलम गिर गया तो फौज कि कामयाबी का ऐलान हो जाएगा। अबुल फजल अब्बास खुद भी समझ रहे हैं इस बात को, मौजूद है क्योंकि सरदारे लश्कर है अब्बास, लेकिन अब इमाम हुसैन क्या कहें? अब तो कोई नहीं है, या इमाम हुसैन है या जनाब अब्बास। इमाम हुसैन की इस मुश्किल को किसने हल किया आपको मालूम है? मुश्किल को किसने हल किया? करबला के बच्चों ने। खैमे से एक आवाज आई, अल आतश, बस इसी आवाज को
मरने से पहले इन बच्चों के लिए पानी की सबील करो। जनाब अब्बास ने समझ लिया कि मकसद पूरा हो गया। मालूम है क्या किया अबुल फजली अब्बास, 3 दिन की भूख और प्यास में अबुल फजली अब्बास के लिए करबला में लड़ना बहुत आसान था, क्योंकि फौजें देख रही थी कि अब्बास कितना बहादुर है। लेकिन 4000 तीरंदाजों के सामने मशकीजे को बचाना बहुत मुश्किल है। किस मुश्किल में आ गया उम्मुल बनीन का लाल, ऐ मुश्किल कुशा। खैमे में आए, वो खैमा जो पानी के लिए बनाया गया था, क्या देखा प्यासे बच्चे मशकीजे को पेट से लगाए बैठे हैं। सकीना मश्क लाओ। चचा क्यों? कहा हम पानी लेने जा रहे हैं। जनाबे सकीना बच्चों से कहती, बच्चों अब कोई अलतश न कहना, अब पानी के लिए परेशान ना होना। कहा क्यों? कहा अब पानी आएगा, क्योंकि मेरे चचा ने कहा है ना पानी लेने जा रहे हैं, चचा ला के देंगे पानी। मश्क लेके निकले, बाकी तफसील आपको छोड़ रहा हूं। मश्क लेकर के आए, घोड़े पर सवार हुए, इमाम हुसैन ने हसरत भरी नजरों से अब्बास को देखा। आप सोच सकते हैं कि हुसैन अब्बास को कितना चाहते हैं। चले अबुल फजली अब्बास, जनाब सकीना ने बच्चों को जमा किया, सारे बच्चे जमा हो गए। बच्ची आगे खड़ी है, चचा अब्बास को देखे, देखो मेरा चचा जा रहा है पानी लेने जा रहा है। अरे जाते तो हो, मरने की रजा शाह से लेकर अब्बास, तुम्हें कुछ दिल जैनब की खबर है? मक्तल के फिक्र हैं कि नहर पर 4000 या 10000, तो फिक्र लिखी गई 4000 या 10000 की फौज नहर के किनारे तैनात है कि कोई पानी ले ना जा सके। जनाब अब्बास ने हमला किया, फौजें भागी। 3 मरतबा फौजों ने हमला किया लेकिन अब्बास पर काबू ना पा सकी। और मक्तल कहता, पहले हमले में अली का शेर फरात के किनारे, अलकमा के किनारे, क्योंकि नहरे अलकमा फरात से निकली है जो खैमों के पास से गुजरी है। पहले हमले में अली का लाल अलकमा के किनारे, आप कहीं नहीं दिखा पाएंगे एक भी तीर अब्बास के लगा हो। यह माहिर जंगी है, इसने जंग का फन मौलाए कायनात से सीखा है। करबला में जितने बनी हाशिम शहीद हो रहे हैं सब अब्बास के शागिर्द है। एक भी तीर अबुल फजली अब्बास के नहीं है, एक भी जख्म नहीं है। फरात नहर के अलकमा के किनारे आ गए, घोड़े को नहर में डाला, मशकीजे को डाला, सूखा मशकीजा है। देर लगी, एक चुल्लू पानी उठाया, अपने घोड़े के करीब किया, घोड़े ने मुंह फेर लिया, खुद पानी उठाया। पानी उठा करके अब्बास ने पानी में न जाने क्या देखा, पानी को नहर पर फेंक दिया। रावी कहता, अब्बास पीना चाहते थे कि इमाम हुसैन की प्यास याद आई। तुझे कैसे मालूम कि अब्बास पीना चाहते थे? जब मौला चाह रहा है ये तुझे कैसे मालूम?
یہ وفا کی شان میں گستاخی نہ کر۔ عباس پانی پینے کا ارادہ بھی نہیں کر سکتے، یہ علی کا لاڈلا ہے، نازوں سے پالا ہے، پھر اٹھایا کیوں؟ مجھے نہیں معلوم کیوں اٹھایا، لیکن ہاں اتنا ضرور ہے مولا کائنات نے آخری لمحے اپنے عباس کو سینے سے لگایا، 21 رمضان کی شب ہے، اور کان میں جملہ کہا، یا ولدی اذا کان یوم عاشورا و دخلت المشروع ایاک ان تشرب الماء و اخوک الحسین تشانا۔ چونکہ مصائب کی منزلیں نہیں کہوں گا، آپ اس کو سوچئے گا۔ تمام اہل بیت نے چاہا ہے کہ کربلا میں ان کا تذکرہ رہے، یاد رہے، اسی کے تحت مولا کائنات نے جملہ عباس کے حوالے کیا۔ جناب عباس نے نہر کے پانی کو اٹھایا، عجب نے نجف کا رخ کیا، بابا وصیت پوری ہو گئی۔ فوجیں واپس ہوئیں، فوجیں واپس ہوئیں، ابو الفضل عباس نہر میں ہیں، چاروں طرف سے گھیرا گیا، عمر سعد نے آواز دی، اگر یہ پانی پہنچ گیا تو پھر قابو نہ پا سکو گے۔ چاروں جانب سے گھیرا جناب عباس کو، خیمے سے القما تک آنا آسان تھا، اب مشکل ہے۔ کیوں؟ چونکہ اب تک توجہ جناب عباس کی جنگ کی طرف تھی، اور پہلے حملے میں گھاٹ خالی کرا لیا، لیکن اب جناب عباس کی توجہ جنگ کی طرف نہیں ہے، اب توجہ مشکل کی طرف ہے۔ کاندھے پر مشکیزہ ہے، ایک ہاتھ میں عالم ہے، ایک ہاتھ میں عباس نہزے سے تیروں کو کاٹ رہے ہیں، اور ساری توجہ یہ ہے کہ مشکیزے پر تیر نہ لگ جائے۔ یہاں تک میں نے دیکھا کہ جناب عباس مشکیزے کو گھوڑے کی پشت پر رکھے اپنے آپ کو جھکائے ہوئے ہیں، دشمن دیکھ رہا ہے کیا کریں۔ جناب عباس نے راستے کو بدلا، جو میدان کا راستہ ہے اس سے جناب عباس نہیں آ رہے، وہ نزدیک ہے اس سے نہیں آئے، بلکہ آپ نے ترائی کے کنارے کنارے کا راستہ اختیار کیا، جو کھجور کے درختوں کے ساتھ ہے، اس لیے کہ درختوں کے درمیان مشکیزے کو بچانا آسان ہے تیروں سے۔ چل رہے تھے، کھجور کے درخت کے پیچھے ایک شخی چھپا، اس نے وار کیا، جناب عباس کا دہنا ہاتھ قلم، جناب عباس کا دائنا ہاتھ قلم ہوا، مشکیزے کو عباس نے بائیں ہاتھ سے سنبھالا، مشک علم کو بائیں ہاتھ میں لیا، اب کیسے جنگ کرے علی کا لاڈلا، لیکن ابھی بھی بڑھ رہے ہیں۔ جو لوگ کربلا گئے انہوں نے دیکھا ہوگا، دونوں ہاتھ جہاں کٹے ہیں عباس کے، فاصلہ کافی زیادہ ہے، یعنی ایک ہاتھ پر علی کا لال اتنی دور تک گیا۔ ایک شقی نے بائیں ہاتھ پر وار کیا، جناب عباس کا بائیں ہاتھ قلم ہوا، اب کیا کیا جناب عباس، سن سکیں گے آپ؟ مشکیزے کے تسمے کو دانتوں سے دبایا، گھوڑے کی پشت پر مشکیزے کو رکھا، تسمے کو دانتوں سے دبایا، علم کو کٹے ہوئے شانوں سے سینے سے لگایا۔ فاصلہ زیادہ ہے، یعنی اتنی دور تک عباس پیروں کی ٹھوکر سے دشمن کو ہٹاتے ہوئے جا رہے ہیں، اپنے کٹے ہوئے ہاتھوں کو آسمان کی طرف بلند کرتے ہیں، کہتے ہیں الہی اوصلی الیہ، اے میرے پروردگار مجھے ان بچوں تک پہنچا دے، فإن أطفال الحسین یتشانا، میرے آقا کے بچے پیاسے ہیں۔ عباس کا بایاں ہاتھ قلم ہوا، اتنے تیر عباس کے بدن پر لگے ہیں،
कि जैसे मुर्ग तीखी इस तरीके से बाज से ही के तरीके से पूरा बदन तीरों से छलनी है, लेकिन कोई ताकत ऐसी नहीं है जो अब्बास को रोक ले। मैं समझ गया ये बच्चों की आरजू है, ये पानी है जो अब्बास को लिए जा रहा है, तो मैंने अब्बास का नहीं मशकीजे का निशाना लिया। मशकीजे पर तीर लगा, बाबुल हवाइज की आरजू टूट गई, पैरों के इशारे से घोड़े को मोल दिया। अजीजों मैं बचपन से इसे सुनता था इस मसाइब को, कि आखिर ऐसे कैसे हुआ जो करबला गए हैं जाके देखो साफ वाजे है कि अब्बास ने घोड़े को मोल दिया, क्योंकि जिस रास्ते से जा रहे हैं खेमागा की तरफ वो रास्ता बदला हुआ नजर आता है। अब्बास ने घोड़े को मोल दिया, अब जाके क्या करूं, मजलिस तमाम हो गई, एक तीर आंख में लगा। जनाबे अब्बास ने चाहा कि घुटनों से दबा के तीर को खींच दे, सर पर गुर्ज लगा, अब संभला न गया, आवाज दी या बाबुल्लाह अलैक मिन्नी सलाम, ए मौला खुदा हाफिज। इधर मशकीजा गिरा, उधर आलम गिरा, इधर अब्बास चले। सोचो अजीजों, जब कोई ऊपर से गिरता है अपने हाथों को टेकता है। अबुल फजल अब्बास के साथ दो मुश्किलें हैं, दो मुश्किलें हैं। क्या? एक मुश्किल तो यह है कि हाथ नहीं, और दूसरी मुश्किल यह है कि सीने में तीर है। तीरों के बल अब्बास जब जमीन पर गिरे, तीर पे वाल थोला शुरू हुए। हुसैन इब्ने अली अपने भाई की तरफ चले, अरे खुदा किसी भाई को यह मंजर न दिखाए, गोदी का पाला हुआ जख्मी हालत में अड़िया लगा हुआ। एक लम्हा आखिरी जुमला, आए बैठे कमर के नीचे हाथ लगाया, जनाबे अब्बास ने लड़खड़ाते हुए लहजे में कहा मौला क्या करना चाहते हैं? कहा अब्बास उठो तुम्हें ले चलें। कहा? कहा खैमे में ले चलें अब्बास। मौला एक हाजत है। क्या है? कहा मैंने आपकी बच्ची से पानी का वादा किया था, नहीं ले जा सका, शर्मिंदा हूं। इन्ने मुस्ताहिम मिन इब्नते का सकीना, आपकी बच्ची सकीना से शर्मिंदा हूं मौला, मुझे यही रहने दे। इमाम हुसैन ने अब्बास के मकसद को समझा, आवाज़ी जज़ाकल्लाह खैरन या अखी, ए अब्बास खुदा तुम्हें जज़ाए खैर दे, लकद नसरतनी हय्यन मय्यता, ए अब्बास तुमने जिंदगी में भी मेरी मदद की, मरने के बाद भी मदद कर रहे हो, लाश उठाने की जहमत नहीं। आखिरी जुमला जब याद आए तो रो लेना, तन्हा ये लाशा था जिसे हुसैन लेके नहीं आए, अलम को उठाया लेके चले, बच्चों ने देखा अलम आ रहा है, लेकिन अब जब तराई से हुसैन बुलंद हुए, बच्ची ने गौर से देखा कि चचा तो नहीं है बाबा है, दौड़ती हुई आई पैरों में निपटी, बाबा अल्लाह का इल्म में अम्मी अल अब्बास। जुमला कहना चाह रहा था न कह सकूंगा, अपने हिम्मत में वक्त में गुंजाइश खत्म कर रहा हूं। लो अजीजो, अलम को लेकर के हुसैन आए, क्या किया? जनाबे अब्बास के खैमे में आए, अलम को जमीन पर लिटा दिया, खैमे से बीबियां निकली, अपने आप को अलम पर गिराया,
हुसैन लेकर के नहीं आए और हुसैन इब्न अली का भी लाशा नहीं उठा। आपको मालूम है जब हुसैन इब्न अली अलम लेकर के चले गए दुश्मनों ने अब्बास के साथ क्या किया? अरे जो गुजरता है कोई शमशीर कोई नैजा टुकड़े टुकड़े, अली का लाज